नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो में भी पिछले वीडियो की तरह जो 15 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको मैं शामिल किया हूँ। और ज़्यादातर वो क्वेश्चन हैं जो कि सबसे ज़्यादा एग्ज़ाम में पूछा गया है, अलग अलग एग्ज़ाम में। तो आशा है कि इस वीडियो से आप लोग काफ़ी ज़्यादा लाभ उठाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन ही वो है जो सभी एग्जामों में ज़्यादातर पूछे गए हैं। और वही एक एक चुनकर मैं इस वीडियो को बनाया हूँ, 15 जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आने वाले सभी प्रतियोगिता एग्जाम के लिए जो जीके और जीएस की तैयारी है उसको अच्छा करने के लिए आप हमारे जो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें और बेल आइकॉन प्रेस करें, ताकि आने वाली जो वीडियो है उसकी जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल सके और आप हमारी वीडियो को पहले देख सके। तो चलिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भारत का संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर है 26 नवंबर। आप लोगों को पता होगा दोस्तों, 26 नवंबर को 1949 को संविधान जो है वो उसको स्वीकार किया गया। दूसरा क्वेश्चन है, ऑन्कोलॉजी किससे संबंधित है? तो ऑन्कोलॉजी ये कैंसर से संबंधित है, कैंसर का इसमें अध्ययन किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, यंग इंडिया समाचार पत्र किसने प्रकाशित किया था? दोस्तों, स्वतंत्रता के समय ये समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था और ये दक्षिण अफ्रीका की जोहान्सबर्ग से प्रकाशित हुआ था। जिस टाइम गांधी जी जो थे वो दक्षिण अफ्रीका में थे और उसी टाइम ये प्रकाशित हुआ था। तो इसके प्रकाशित महात्मा गांधी ने किया था। चौथा क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने साल के लिए किया जाता है? तो दोस्तों, राज्यसभा के चुनाव जो है वो 6 वर्षों के लिए किया जाता है। पांचवा क्वेश्चन है, ओपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्री का ये एक संगठन है और इसका जो मुख्यालय है वो वियना है। छठा क्वेश्चन है, पोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? पोमोलॉजी में फल का अध्ययन किया जाता है। सातवां क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? पहला तो आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि पहला जो है वो सहारा है, जो संसार की सबसे बड़ी मरुस्थल है, रेगिस्तान। लेकिन दूसरा जो है वो कालाहारी रेगिस्तान है, ये भी अफ्रीका में है। आठवां क्वेश्चन है, राज्यसभा का गठन किस अनुच्छेद में है? तो इसका आंसर है दोस्तों अनुच्छेद 80। अनुच्छेद 80 में राज्यसभा गठन का जिक्र किया गया है और इसी के अंतर्गत राज्यसभा का गठन हुआ है। नौवां क्वेश्चन है, आंखों के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी क्या है? स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी जो है वो 25 सेंटीमीटर है। 25 सेंटीमीटर से अगर आप किसी वस्तु को नजदीक लाते हैं तो आप उसको नहीं देख पाएंगे। मिनिमम 25 सेंटीमीटर की जो डिस्टेंस है वो होना जरूरी है कोई भी वस्तु को स्पष्ट देखने के लिए। 10वां क्वेश्चन है, कानों पर ध्वनि का प्रभाव का समय कितना है, यानी कितना रहता है? तो आंसर है 1/10 सेकंड, यानी 1/10 सेकंड तक आपकी कानों पर कोई भी ध्वनि का प्रभाव रहता है। 11वां क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू किस राज्य का प्रसिद्ध एवं प्राचीन खेल है? दोस्तों, काफी फेमस है ये और इसको लेकर काफी ज्यादा विवाद भी हुआ था कि इस खेल को बंद किया जाए। तो ये तमिलनाडु का खेल है जिसमें सांड से लोग लड़ाई करते हैं, उसको कंट्रोल में करते हैं। 12वां क्वेश्चन है, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कब किया था? तो भारत ने प्रथम बार जो है एक ही बार किया ही है राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी, और वो 2010 में किया था, जिस टाइम
डॉक्टर मनमोहन सिंह गवर्नमेंट थे। दिल्ली में हुआ था इसका आयोजन। 13वां क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ रहता है? एक शीतकालीन है और एक ग्रीष्मकालीन है, दोनों का अलग अलग राजधानी है दोस्तों। तो जम्मू कश्मीर का जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो श्रीनगर है। 14वां क्वेश्चन है, शिमला समझौता कब हुआ था? दोस्तों शिमला समझौता काफी फेमस है और ये काफी ज्यादा एग्जाम में पूछा भी गया है। तो ये समझौता जो है वो 1972 में हुआ था, भारत और पाकिस्तान के बीच। 15वां और आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में अंग्रेजी शिक्षा को अनिवार्य किसने किया था? तो दोस्तों भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा को अनिवार्य किया था वो लॉर्ड मैकाले थे। इन्होंने अंग्रेजी शिक्षा को अनिवार्य किया था।